चरित्र स्कंद पुराण आधारित 7 सोपान है। प्रथम सोपान जय श्री श्याम। प्रार्थना ध्यान। प्रथम गजानन वंदना। गुरु चरणन धर चित्त। श्याम चरण में नमन करे। रचना श्याम चरित्र हंसवाहिनी शारदा। चरण नवाऊं मात आन विराजो कंठ में। पूर्ण होए सब काज। श्याम सदा भक्तन हितकारी। जहाँ प्रेम वहाँ श्याम बिहारी। मोर विलाल बड़ा बलकारी। कलयुग का है भव भयहारी। जब जब श्याम पुकारा कोई। प्रगट विलंबन क्षण की होई। पूर्ण करते भक्तन आशा। श्याम स्त्री का घट घट वासा। शस्त्र नेत्र अवलोकन करते। ध्यान भक्त का हर पल रखते। मेरे घट में वास तिहारा। अंतर की सब जानन हारा। मेरा अर्थ समझते हैं वो। इतना समर्थ करेंगे ही वो। श्याम चरित्र निज उनका ही है। मेरा कुछ भी अंश नहीं है। श्याम चरण चित उर्मिलाऊं। बुद्धि विवेक में श्याम बैठाऊं। पूर्ण होगी अभिलाषा ये। श्याम नाम की मृदु भाषा ये। श्याम चरित्र की अनुपम गाथा। भक्तन हृदय नवावे माथा। प्रेम प्रतिदिहि स्वयं लिखें स्वयं करें उद्भास। हो ऐसा ये श्याम ग्रंथ पूर्ण हो सब आस। सुध 11 है कार्तिक महीना। अति सुखकारी है ये रहना। सूर्योदय पर बारस होगी। श्याम जन्म की बेला होगी। शुभ दिन की आरंभ कहानी। भक्त हृदय को लगे सुहानी। श्याम कथा में परिणति होगी। श्याम चरित्र में पूर्ण होगी। अमर कृति यह एक बनेगी। भक्त हृदय की गति बसेगी। संशय नहीं सत्य आश्रय होगा। वेद पुराण ही आश्रय होगा। तनिक नहीं मुख वाणी ये। शास्त्र सम्मत सचवाणी ये। वेद व्यास की लिखी निशानी। स्कंद पुराण की है ये कहानी। है प्रयोग में अपनी भाषा। पर हो सत्य यही है आशा। काव्य कंठ के योग्य हों भक्तन चित हर्षाए। ऐसी कथा विरचे प्रभु श्याम ग्रंथ हो जाए। हर श्लोक में श्याम बसेंगे। नेक अनेक ही काम करेंगे। मैं श्याम के छंद रहेंगे। मर्यादा पाबंद रहेंगे। हो नहीं सकती अनुचित भाषा। शास्त्रोक्त है यह परिभाषा। मानव मन नहीं कर सकता है। देव काव्य नहीं बन सकता है। स्वयं गजानन सरस्वती माता। गुरु पिता और जननी माता। आशीर्वाद उन्हीं का फलता। तभी देव का ग्रंथ यह बनता। जन्मों की सेवा से मिलता। पुष्प नहीं जो हर दिन खिलता। यह श्याम नाम का प्याला। अमृत का है एक निवाला। कथा रूप में हमने पाया। श्याम धरा पर फिर से आया। प्रकट करी श्री श्याम ने अपनी कथा के अंश। आप मेरे कुल देवता शरणागत मेरा वंश। नहीं है खंडन किन्हीं अंशों का। भान नहीं तनि अपभ्रंशों का।
यह तो है एक सत्य कहानी, स्वयं श्याम ने यहाँ बखानी। हम तो बस यह शीश नवाते, श्याम चरण में ध्यान लगाते। है विश्वास हमारा निश्चित, भ्रम नहीं कोई मन में किंचित। पूर्ण होगी मन की आशा, मिल जाएगी सब अभिलाषा। पूर्ण श्याम कथा जब होगी, अति आनंद की वर्षा होगी। तन मन पुलकित हो जाएगा, धन्य है जीवन बन जाएगा। भक्त पढ़ेंगे श्याम कथा को, स्थान न होगा मेरी व्यथा को। नहीं कभी कुछ और मैं चाहूँ, श्री चरणों में शीश नवाऊं। मिटे सभी संताप, अब नहीं रहा कोई ताप। जिस पे कृपा श्री श्याम की, कैसा ताप संताप। सुर सलीला पतित पावनी, भक्तन के मन मोह भावनी। संकट कंटक नहीं रहेगा, जो मुख से श्री श्याम कहेगा। करना है विश्वास सभी को, तभी मिलेंगे श्याम अभी को। प्रातः नित्य कथा यह गावे, वो ही श्याम सानिध्य पावे। निर्मल होगी उसकी काया, दासी बन जाएगी माया। जो प्रपंच से दूर रहेगा, निकट श्याम के वो ही रहेगा। सुभट बने निर्बल का सहारा, दूर रहेगा पाप किनारा। किंचित लोभ स्पर्श करे ना, जिसका है श्री श्याम आधारा। जिसने कथा शरण ले लीनी, कृपा श्याम ने तुरंत ही कीनी। घर में वास हो श्याम का, भरे रहे भंडार। श्याम कथा संजीवनी, अमृत की सी धार। होए भरम तो करके देखो, क्या है सत्य यह खुद ही परखो। जब हो जाए मनसा पूरी, बढ़ जाए जब कष्ट से दूरी। तब यह कथा नियम ले लेना, आश्रय श्याम चरण का करना। औषधि यह फिर वितरण करना, अनुभव औरों को भी कहना। जितनी कथा श्याम की होगी, वर्षा उतनी प्रेम की होगी। धर्म बांटना बड़ा सरल है, पाप धर्म से बड़ा निर्बल है। श्याम नाम ही दुख हरता है, कष्ट मिटा कर सुख करता है। श्याम नाम संजीवन बूटी, पालो इसको करो न त्रुटि। करते कर्म श्याम को भजना, ध्यान में हर पल इसको रखना। श्याम कथा का आसरा, कर मन में विश्वास। निश्चित आवे श्याम जी, पूरी करेंगे आस। कर्म प्रधान हो जीवन सारा, चिंतन में श्री श्याम प्यारा। इससे बड़ी न भक्ति होगी, अतुलित मन में शक्ति होगी। जहाँ सत्य है श्याम वहाँ है, जहाँ श्याम आ राम वहाँ है संदेश यह श्याम धनी का। रखना ध्यान सदा करणी का, अहित किसी का न होने पावे। कष्ट किसी को नहीं पहुँचावे। गौ रक्षा करे धर्म कमाना, सदा प्रेम हर जीव से करना। मांगे जब कोई हाथ फैला करे,
आए द्वारे कोई चल कर, नहीं कभी भी नहीं न करना, जो सामर्थ्य उसे दे देना। ब्राह्मण संत और लाचारी, श्रद्धा मन में रखना भारी। ये तू श्याम कृपा के हैं, रखना हमेशा ध्यान। मान किए से ही मिले मान सम्मान। द्विज संग शौनक अति अकुलाए, ऋषि श्रेष्ठ अब करो सहाय। सुत कटोत्कच पौत्र भीम की, कथा कहो हमें बर्बरीक की। कथा सुनन को मन अकुलाना, सत्य कथा परिपूर्ण सुनाना। भारत रण के पूर्व पहर में, कैसे कटा सिर बिना समर में। कैसे यह बलिदान हुआ था, कृष्ण ने क्यों सिर दान लिया था। क्या कुछ ऐसा हो जाता जो, बर्बरीक भी लड़ जाता जो। रण से उसको दूर किया क्यों, देने शीश लाचार किया क्यों। सत्य कहो हमें सभी कहानी, बर्बरीक कैसे हुए दानी। क्यों पहले सिर दान लिया था, फिर अपना ही नाम दिया था। श्याम नाम दे कृष्ण ने दिया अमर वरदान। कलयुग का हो देवता, होगी शक्ति महान। कैसे विजय ने सिद्धि पाई, इसमें श्याम की क्या प्रभुताई। सूर्य कभी सिद्ध सेन है, कभी चंडिल फिर श्याम देव हैं। अति पवित्र सत पुरुषों की, धीर वीर दानी पुरुषों की। कथा कहो हे महाविज्ञानी, कैसे हुई थी श्याम कहानी। भीम पितामह का भ्रम तोड़ा, बाल्य अवस्था में घर छोड़ा। कैसे शक्ति पाई उसने, उसको ज्ञान दिया था किसने। सूर्यवंश धन धान्य का राजा, ब्रह्मा का क्या किया अकाजा। क्रोधित होकर साप दिया था, 2 जन्मों का ताप मिला था। 2 जन्मों की कथा सुनाना, जिज्ञासा का मान बढ़ाना। उग्र सुवासी देवद्विज, मन में अति हर्षाय। भूदेवों में श्याम कथा, कहूँ ही ये हुलसाए। वेद विज्ञाता वेद से सुनी जो मैंने तात, पूर्ण स्मरण से मैं कहूँ सत्य ही एक एक बात। पूर्ण स्मरण से पूर्ण करूँगा, सत्य का हरदम ध्यान रखूँगा। मैंने सुनी जो वेद व्यास से, वही कहूँगा पूर्ण आस से। भाषा भेद तो होता ही है, अक्षर से है कभी होता नहीं है। अतः क्षमा मुझको कर देना, नहीं अन्यथा मन पर लाना। मन है योग से कथा कहूँगा, श्याम चरण में शीश धरूँगा। नमन देव देवी वृंद करके, गणनायक को प्रथम सुमिर के। शुद्ध वाणी तो सरस्वती देंगी, रुद्र कृपा तो निश्चित होगी। हूँ प्रणाम सब आपको करता, कथा को अब आरंभ हूँ करता। आइए मिल जाए कार्य लगावें, श्याम प्रभु को हृदय बसावें। बंद कर लिए नैन को, ली मन की आंखें खोल। संयत होकर ही कहें, द्विज ने मुख से बोल। प्रथम कहूँ मैं पूर्व प्रसंगा, कुंती वन में पुत्रों के संगा। विचर रहे थे हिडम्ब वन में,
गहरी प्यास लगी थी मन में। कहा मात ने भीम पुत्र से, लाओ जल तुम्हें किसी स्रोत से। ढूंढ रहा था वह जल वन में, प्राप्त हुआ नहीं किसी उपवन में। तभी तीव्र एक शोर हुआ था, अंधियारा घन घोर हुआ था। प्रगटा भीषण तब एक दानव, चाहता भक्षण करना मानव। देख भीम वह हंसने लगा, मानव मांस को चखने भागा। तभी भीम ने टांग लगाई, गिरा धड़ाम से वह असुराई। उठा क्रोध से मारन धाया, वीर भीम भी सम्मुख आया। तनिक भीम को भय का नहीं हुआ आभास, दानव दुष्ट हिडम्ब था देना चाहता त्रास। नेत्र लाल कंप कातिकाया, पुनः भीम को मारन धाया। घोर अट्टहास करन वो लागा, सुनकर भय से भय भी भागा। भिड़ा भीम से ऐसे जाकर, जूं पाषाण गिरा हो धरा पर। दो दो योद्धा द्वंद्व करे थे, जाने जूं कोई सिंह लड़े थे। कभी पलटता भीम भूमि पर, चढ़ता दुष्ट तभी झट उस पर। कभी भीम हो जाता नीचे, तो हिडम्ब को बल से खींचे। दानव जब फिर जोर लगाता, प्राणों पर संकट आ जाता। लड़ते रहे दो अति बलशाली, तभी भीम ने शिला उठा ली। लगा मारने जोर जोर से, बहा रक्त अब पोर पोर से। शिला तब उठाई थी क्योंकि उसमें वनवास में ले जाना निषेध होता है ना, अस्त्र शस्त्र वनवास में ले जाने में निषेध होता है, तो वो शिला से मारा था हिडम्ब राक्षस को। नहीं तो उनके पास तो गदा होती है। गया हिडम्ब यमलोक को अपनी करनी आप, दुष्टता छोड़ी नहीं दिया सभी को ताप। हुआ है दानव अचल अचेता, प्रतिपल भीम रहा है सचेता। एक मुष्टिका और धर दीनी, गर्दन धर से विलग ही किन्हीं। मरा हिडम्ब असुर वन राजा, मग्न हुआ सब वन्य समाजा। त्रस्त सभी थे वो वनगामी, दुष्ट हुआ अब अंतर्गामी। जय जयकार सभी ने किन्हीं, भीम चरण में स्तुति किन्हीं। बहुत बड़ा यह काज हुआ है, स्वच्छ हिडम्ब वन राज हुआ है। क्या उपकार करें हम मिलकर, ना वही माथ चरण में आकर। महावीर पांडव कुल राजा, हुए ऋणी हम पूर्ण समाजा। धन्य धन्य है वीर गोसाई, मारा आपने यह अधमाई। प्रभुताई श्री भीम की मुख से वर्णि न जाए, जैसी करनी दुष्ट की वैसा ही फल पाए। तभी सुंदरी एक है आई, भय से ग्रस्त बड़ी सकुचाई। बोल न पाई एक भी बहना, नीर भरे थे राजीव नैना। थर थर कांप रही थी तन से, क्षीण हो गई थी वह मन से। सुकुमारी थी वन्यराज की, बहना थी वो असुर राज की। नाम हिडिम्बा कोमल तन की, निष्कलंक और निर्मल मन की। भजन हरि का करने वाली, ईश स्मरण में रहने वाली। दुर्जन कुल में सृजनहारी, शक्ति आराधक दर्शनधारी। भ्रात हुआ है
भ्रात हुआ है निज गति गामी, अहमी भयंकर खलदल कामी। मेरी रक्षा कौन करेगा, वन्य समाज को कौन भरेगा। पड़ी चरण वह भीम के, होकर ऐसी निढाल। रक्षा मेरी कीजिए हे पांडव के लाल। भीम उठाए हिडम्बा को, ढूंढ रहा था अपने मन को। है निर्दोष यह नारी अबला, कैसे रक्षित बनेगी सबला। सोच यही निज जननी आया, संग में हिडम्बा को ले आया। कुंती हर्षी देख हिडम्बा, मधुर वचन बोली मृग नैना। हूँ मैं हीन पिता माता से, जन्म से पोषित निज भ्राता से। हुई नितांत अकेली अब मैं, भ्राता खप गया व्यर्थ ही रण में। निश्चित करिए मेरा जीवन, किससे रक्षित मेरा यौवन। घोर भयंकर वन्य राज है, संपूर्ण सब राजकाज है। शरणागत हूँ अब मैं आपके, पड़ी चरणे अब हूँ मैं आपके। निज पुत्रों के साथ में कुंती करे विमर्श, भीम हिडम्बा ब्याह हो एक यही निष्कर्ष। हुई हिडम्बा वधु भीम की, सुख बेला यह कुंती ही ये की। वर्ष एक तुम यहाँ यहीं पे रहना, कुंती का यह भीम से कहना। वधु सास के तब पग लागी, आशीर्वाद मिला सौभागी। निश्चल सुखमय जीवन काटो, पुत्र भीम संग खुशियाँ बांटो। अजर अमर यह राज करो तुम, कुल मर्यादा याद करो तुम। वर्ष उपरांत अकेली रहना, सुशिक्षित हो रक्षित रहना। संकट आ जाए जीवन में, क्षण में ध्यान लगाना मन में। तब आएंगे यह भ्रत सारे, तुरंत मिटा देंगे भ्रम कारे। पुत्रों के संग चली है कुंती, समझा कर जीवन की युक्ति। माता भ्राता चले गए और रह गया भीम, पल में क्या कुछ हो गया सोच रहा था भीम। घूम घूम देखे सब वन को, करे नियंत्रित चंचल मन को। छटा देख कर मन हर्षाया, भीम हिडम्बा निकट है आया। कितने सुंदर बाग बगीचे, दिखते पर्वत ऊंचे नीचे। पंछी कितना कलरव करते, धमा चौकड़ी है मृग करते। धन्य हुआ मैं यहाँ पे रह कर, अति आनंदित तुमको वर करे। कितने सरल हैं लोग यहाँ के, दिखा नहीं कोई लोभ यहाँ पे। कितना आदर देते मुझको, याद बहुत ही करते तुमको। सभी ने यह आमोद जताया, मुझे राज्य दामाद बताया। प्रजा यहाँ की बड़ी खुशहाली, तुम हो हिडम्बा भाग्यशाली। देखा भीम ने राज्य हिडम्ब, हुआ बड़ा ही प्रसन्न। क्यों हिडम्ब ने था किया शठ बुद्धि के जतन। महामंत्री तुरंत ही आए, हिडम्बा जी क्यों बुलवाए। कर प्रणाम तब पूछन लागे, अन्य मंत्री भी थे सागे। कहे हिडम्बा परिषद राज को, करें सुनिश्चित अब राजा को। आपनी मति सब
को बतलाई, भीम को राजा देवे बनाई। हिडिंबा बोली भीम को राजा बना देते हैं 1 साल के लिए। सबने मंत्रणा कर लीन्ही, सहर्ष सभी ने हाँ कर दीन्ही। विद्वानी द्विज तुरंत बुलाए, राज्याभिषेक भीम करवाए। जय जयकार तब होने लागी, हुई हिडिंबा भी सहभागी। राज्य हुआ यहाँ पांडव कुल का, मिटा नाम अब राक्षस कुल का। मन है प्रणाम किया है भीम ने, आशीष मांगी अपनी धी से। धी बोलते माता को। भीमसेन राजा बने, रानी हिडिंबा नार। दोनों ने मिल ले लिया राजकाज का भार। राजकाज देखें बलकारी, पत्नी हिडिंबा संग में प्यारी। अति प्रसन्न थे सभी समाजा, भीम हुए जो वहाँ के राजा। सबने भीम को राजा माना, रक्षक अपना हितैषी जाना। धर्म राज्य अब होगा हमारा, अपना भरोसा भीम पे वारा। हिडिंबा को आभास हो गया, प्रसव काल अति पास हो गया। अति प्रसन्न थी सोच हिडिंबा, बोलेगा वह अम्मा अम्मा। इस पाठ से विवाह होता है और विवाह के उपरांत संतान, उत्तम संतान होते हैं। कितना सुंदर होगा वह पल, अभी न क्यों आ जावे वो कल। जब वह मेरी गोद में होगा, मन मेरा अति मोद में होगा। माता पिता हम बन जाएंगे, अधिकार सृष्टि पाएंगे। हिडिंबा की कोख से हुआ उदय एक भान, केस रहित सिर सूर्य सा, लगता भीम समान। घटोत्कच, सिर पर बाल नहीं थे एक भी। और उनके पुत्र के बर्बरिक और ये जो बर्बरिक तो घटोत्कच के पुत्र बेटे थे ना। बाजन लागे गाजा बाजा, प्रसन्न हुआ था राज्य समाजा। हर तरफ थी खुशियाँ छाई, भीमसेन में प्रभुता आई। दान मान सब कुछ ही बांटा, रहा नहीं कोई कहीं पे घाटा। पांडव कुल का वो रखवारा, सबके नैनों का हो तारा। मोद हो रहा भीम के वन में, मोद हो रहा भीम के मन में। पंख लगे हों जैसे तन पे, हर तरफ ज्यों लगे झूमता। भीम खुशी से रहा घूमता, बार बार रनिवास में ताके। पुत्र देखने अंदर झांके, कर रहा मन देखन के ताई। पर करनी पर रही सकुचाई, देख रही थी सभी दासियाँ। देख भीम की करे हाँसियाँ, भीम बड़ा ही अधीर था। मुख देखन को पूत, शीघ्र ही देखन को मिले। कैसा मेरा सपूत। भीम हिडिंबा पुत्र खिलाए, मन को अति आनंदित पाए। जब वो मारे हैं किलकारी, उड़ जाने दे जगे महतारी। भीम पिता भी देखन धाये, पुत्र रात में क्यों चिल्लाए। सने सने सब बीत रहा था, बालक सुख से पनप रहा था। नामकरण की बेला आई, गाएं गीते सभी हर्षाई। विप्रदेव देखें गण सारे, जन्म समय में कहाँ थे तारे। कभी भाल कभी भुजा है देखे, कभी ग्रहों की गति को देखें। केस रहित था सिर बालक का, नाम घटोत्कच हुआ जातक का। ज्योतिष में जातक बोलते हैं।
नामकरण की बंटी बधाई, महल में सबको मिली मिठाई। नाम घटोत्कच है हुआ, भीम हिडम्बा लाल। विप्रदेव को विदा किया, दे दक्षिणा में लाल। क्योंकि ब्राह्मण को दक्षिणा राजा भी नहीं दे सकता, तो वो क्या करते थे, अपना जो पुत्र होता था, चाहे मूल में हो चाहे कैसे, वो ब्राह्मण को दे देते थे गोद में, फिर वो वापस दे देते थे। महीनों कट जाते पल पल में, लगता है बस आज और कल में। वर्ष बीत गया पता न लगा, समय वेग से ऐसा भागा। एक ही साल की मोहलत दी थी कुंती माता ने कि 1 साल तुम वहाँ रहना, उसके बाद आना पड़ेगा। टाइम का पता नहीं लगता। हुआ स्मरण है भीम को जाना, माता का आदेश निभाना। गुरु पिता और तुम ही माता, छोड़ पुत्र को अब मैं जाता। हिडम्बा को कह रहे कि तुम ही गुरु हो, तुम ही माता हो, तुम ही पिता हो। ठीक तरह से धर्म निभाना, अपने कुल की रीत सिखाना। पुत्र समान हो राज्य ये सारा, मर्यादित व्यवहार तुम्हारा। सजल हुई आंखें दोनों की, घड़ी आ गई अब जाने की। नगर के सब नर नारी आए, मंत्री परिषद सभी ही धाये। विदा भीम राजा को किया है, बड़ा प्रजा को कष्ट हुआ है। भीमसेन जी चले गए, हिडम्बा भई उदास। हो महारथी घटोत्कच, यही माता की आस। तो जब उनको वनवास दिया था तब की बात है ये। विवाह हो गया तुरंत घटोत्कच, मातृ कृपा ही माने वो सच। लगा बंटाने हाथ काज में, व्यस्त हो गया अपने राज में। दिन दिन हो रहा था ज्ञानी, आज्ञा माता की हर मानी। विद्या अध्ययन भी कर रहा था, धर्म ज्ञान भी सीख रहा था। मंत्रोच्चारण करना सीखे, ध्यान योग में धरना सीखे। आयुध विभिन्न है कैसे चलता, नित्य यही अभ्यास वह करता। पुत्र की माँ दिनचर्या देखे, प्रति रात्रि लेती लेखे। माँ सिखलाती राजनीति को, तत्व ज्ञान और समाज नीति को। हो रहा वह सब विधि पारंगत, पांडव कुल के ही समानांतर। पांडव कुल के ही समानांतर। मात हिडम्बा दृढ़ रही, देख के सुत की चाल। राज रक्ष की बन रही, पुत्र रूप में ढाल। पुत्र को माता ने बुलवाया, तुरंत घटोत्कच वहां पे आया। पुत्र ने चरण स्पर्श किया है, जननी का मन मोह लिया है। माता श्री मुझे क्यों बुलवाया, हो आदेश जो मन में आया। घोर तपस्या करना चाहूं, पुत्र तुम्हारी सहमति चाहूं। सारा ये वन राज्य संहारो, अपनी माँ का कार्य सारो। समझो यही परीक्षा तेरी, ऐसी ही होगी दीक्षा तेरी। शीघ्र ही इंद्रप्रस्थ तुम जाओ, आज्ञा श्रेष्ठ जनन से लाओ। आशीष माँ दादी का लेना, सभी हाल यहाँ का कहना। कहना उनको याद करूँ मैं, नित्य चरण में शीश धरूँ मैं। सुमिरन करके सास का, हुआ मन बड़ा उदास। अति दूर है पुत्र वधु, पुत्र हैं उनके पास। सुत ने देखा रुआंसी माता, ये दुखड़ा वह नहीं सह पाता। जननी कंठ लग रोने लगा, वात्सल्य माता का जागा। सिर पर हाथ लगी है फेरने, लगा पुत्र माता से लिपटने। क्षण कुछ लगा सहजता आई,
चेतनता में हिडिंबा आई। धीरज धारण कर वह बोली, संयत कर ली अपनी कोली। तेरे हाथ में राज्य ये सारा, सुख दे रहे विश्वास हमारा। तेरे हाथ में राज्य ये सारा, रहे सुखद विश्वास हमारा। पुत्र पिता के जैसा होता, अंतर किंचित भी नहीं होता। महापराक्रमी धर्माचारी, पिता तुम्हारे हैं सदाचारी। तेरा आचरण वैसा ही होगा, नहीं कदाचित भेद दिखेगा। पुत्र से माता कह रही प्रकृति सम्मत बात, पुत्र पिता सम होत है यही सृष्टि की जात। कैसे माता रहेगी वन में, धरूं धीर कैसे मैं मन में। हिंसक पशु घनघोर अंधेरा, हुई रात कब हुआ सवेरा। मिले कहाँ वहाँ दाना पानी, पर्वत गुफा बड़ी अनजानी। यहीं कहीं स्थान बनावें, अर्घ तपस्या आप लगावें। मन मेरा निःशंक रहेगा, राजकाज से नहीं हटेगा। पुत्र अभी तुम बालक ही हो, मुँह ममता से पालक ही हो। मुझे मिटाना श्राप है सारा, जन्म कर्म का अंतर कारा। कठिन तपस्या से ही हटेगा, मेरे कुल का दोष मिटेगा। तभी जन्म हो तेरा निर्मल, कुल तेरा है बड़ा ही उज्ज्वल। राक्षस कुल का दोहिता, तू कुल देव का पूत। मिटे नहीं तप किए बिना, अंतर बड़ा अकूत। पुत्र जाओ मत देर लगाओ, पितृदेश को तुम अब धाओ। समय व्यर्थ नहीं कभी गंवाना, सदा समय का मूल्य लगाना। समय व्यर्थ नहीं कहते, समय व्यर्थ कभी नहीं गंवाना, सदा समय का मूल्य लगाना। करने तपस्या मुझको जाना, तुमको भी खैर राज्य चलाना। दोनों अलग हों काम करेंगे, तभी हम कुछ दुर्लभ पाएंगे। करते रहना तुम नर सेवा, करूँगी मैं नारायण सेवा। हैं दोनों ही धर्म के काजा, तभी बनोगे कर्म के राजा। होगा तभी कल्याण तुम्हारा, क्षत्रिय का ये जन्म तुम्हारा। अपने पिता से आशीष लेना, चरण वंदना मेरी कहना। जो आज्ञा हो मेरी माता, मैं अति शीघ्र वहाँ को जाता। चला घटोत्कच इंद्रप्रस्थ, माँ का ले संदेश। छोड़ महल माँ जा रही, धर जोगन का वेश। श्याम सदा भक्त हितकारी, जहाँ प्रेम वहाँ श्याम बिहारी। मोरबी लाल बड़ा बलकारी, कलयुग का है भाव बिहारी। प्रथम सोपान भगवान श्री कृष्ण अर्पणमस्तु।